दोस्तों नमस्कार। क्या आप भी खांसी से परेशान हैं? आपको कफ बहुत आ रहा है, गले की खांसी बहुत हो रही है, तो हमारे अल्टॉस कंपनी ने आयुर्वेदिक हिल सिरप, खांसी का सिरप बनाया है, जिसके अंदर में बहुमूल्य आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है, जैसे कि यास्त्री, वसाका, कांतकरी, कासनी, पुदीना, तुलसी, सूटी और नवसागर जैसी जड़ी बूटियों से, आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से इसको बनाया है। और ये हर प्रकार के सूखी और गीली खांसी को भी ठीक करता है। अल्टॉस हिल सिरप सभी अल्टॉस सेंटर में अवेलेबल है। आप जरूर संपर्क करें। धन्यवाद।